हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। दोस्तों, आज मेरे पास आया है होम थिएटर 1.2। इस होम थिएटर में प्रॉब्लम आ रही थी कि जो इसकी बेस की आवाज़ एकदम फटी सी आवाज़ आ रही थी और जो इसका लेफ़्ट एंड राइट स्पीकर है उनमें से भी फटी सी साउंड आती थी। तो दोस्तों, जब मैंने इसका फॉल्ट चेक किया तो मैंने देखा कि इसका जो कैपेसिटर में फॉल्ट था। हम ज़्यादातर क्या करते हैं कि आईसी चेंज कर देते हैं, लेकिन चेंज करने के बाद भी प्रॉब्लम सेम रहती है। तो आपको क्या करना है कि आईसी चेंज करने से पहले एक बार आप इसके जो वोल्टेज हैं वो चेक करिए। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसके आईसी भी चेंज किए थे। आईसी चेंज करने से इसकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो इसका जो मेन सप्लाई है, ये वाले दो कैपेसिटर हैं, इनके ऊपर आपको सप्लाई चेक करनी है कि इस पे वोल्टेज सेम आ रहे हैं। अगर आपके दोनों कैपेसिटर जो हैं इनके ऊपर वोल्टेज सेम आ रहे हैं तो इट मीन्स कि आपके जो कैपेसिटर हैं वो ठीक हैं। आपको खाली सिर्फ आईसी चेंज करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं हुआ तो एक बार सबसे पहले आप कैपेसिटर के ऊपर वोल्टेज चेक करके फिर आईसी चेंज कीजिए। अभी आपको हम दिखाते हैं कि इसका जो फॉल्ट है वो आप कैसे ट्रेस कर सकते हो। वो जो मल्टीमीटर है आपको उसको डीसी वोल्टेज पे लगा लेना है। ये देखिए दोस्तों, एक साइड पे हमारे जो वोल्टेज हैं वो 12 आ रहे हैं। अब हम एक बार नेगेटिव साइड भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसके ऊपर 11-12 वोल्टेज के करीब आ रहे हैं। अब जो दूसरा कैपेसिटर है उसके ऊपर भी आपको वोल्टेज दिखाते हैं कितनी आती है। 18। दूसरे कैपेसिटर पे हमारे 18 वोल्टेज आ रहे हैं लगभग। तो आपको दोस्तों सिर्फ खाली कैपेसिटर चेंज करना है। एक बार दोबारा से आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, एक कैपेसिटर पे 18 वोल्टेज और जो दूसरा है उसके ऊपर आ रही है 12 वोल्टेज। आपको सीधा कैपेसिटर चेंज कर देना है, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपने एक बार एसी सप्लाई ज़रूर चेक कीजिए पीछे से। मीटर को एसी रेंज पे रख के। ट्रांसफार्मर भी क्या है कि कई बार होता है कि वोल्टेज कम देता है, तो आपको एक बार ये चीज़ ज़रूर चेक करनी है। आज ये ट्रिक आपकी जो है 100% काम करेगी। आपका होम थिएटर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही नॉलेज वाली नई नई वीडियो डालते रहते हैं।